सर सर से उठने पे आपको चक्कर महसूस होता है क्या? मतलब सुबह उठते हैं चक्कर महसूस होता है आपको? ना होता है? ना, नहीं। तुरंत नहीं होता है। बेड से उठते समय या सर इधर उधर करते समय चक्कर हाँ महसूस हाँ होता है? जब सर इधर से उधर दोस्त करते हैं तो चक्कर महसूस होता हाँ, है? मुंडी मुंडी कभी कभी ऐसे करते हैं ना, हम्म। चक्कर होता है। जैसे एक्सरसाइज ऐसे करते हैं हम्म। तो थोड़ा थोड़ा लगता है कि चक्कर आ जाएगा। चक्कर है। कान में किसी आवाज़ आती है किसी कान में आपको कुछ? आवाज़ तो ऐसा नहीं कुछ ना? नहीं। ठीक है, ढीला छोड़िए, रिलैक्स। हाँ, छोड़ दीजिए बिल्कुल ढीला। हाँ, रिलैक्स। ठीक है, गहरी सांस लें, ढीला छोड़ दें। ठीक है, ढीला रिलैक्स। हाँ, छोड़ देंगे, ढीला छोड़ दें। हाँ, बहुत बढ़िया। ढीला छोड़ देंगे बिल्कुल भी। ठीक है, ठीक है, रिलैक्स रखिएगा, गर्दन बिल्कुल ढीला। हाँ, ठीक है। हाँ, छोड़िएगा, बहुत बढ़िया। हाँ, रिलैक्स रखिएगा, छोड़ दे। ढीला छोड़ें, गर्दन बिल्कुल ढीला छोड़ें सर। हाँ, ठीक है, बस ठीक लेंगे। ढीला छोड़िए, एक बार और ढीला छोड़िए, छोड़ेंगे। ठीक है, एक बार और लेंगे गहरी सांस, ढीला छोड़िए, छोड़िए। अगेन, ढीला छोड़िए, बहुत बढ़िया। ठीक है, मेरी तरफ करवट ले लीजिए, ढीला छोड़ेंगे बिल्कुल। ढीला छोड़िए, बहुत ठीक रहता है आपको? ठीक रहता है, ज़्यादा पेट से समस्या नहीं है। कभी कभी ढीला छोड़िए, छोड़िए। बस, बस। कोई दिक्कत है अंगूठे में? ठीक है, छोड़िए, छोड़िए। क्या बोलता है, उससे चोट लग गई थी? वो काट लिए थे ब्लेड से। कितनी देर का उठना है आपको? बहुत बढ़िया। एक्सरसाइज करते हैं, कुछ नहीं करते? हाँ, कभी कभी बहुत करते हैं एक्सरसाइज। बहुत बढ़िया। थोड़ा सा ऊपर जाएंगे आप, सर आपका नीचे। ठीक है, और ऊपर।
हिस्सा जो है ना आपका, तो इसकी वजह से गर्दन पे एक दबाव पड़ता है स्पाइन पे, ठीक है। इसी में से आपको दिक्कत होगी। रखिएगा बिल्कुल ढीला, ढीला पड़ेगा बिल्कुल। ढीला छोड़िए, हाँ ढीला रहो, हाँ बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे, छोड़िए, छोड़िए ढीला, ठीक है ढीला उठ गया। बहुत बढ़िया। ठीक है, दोनों आए, हाँ साइड देखिए, हाँ पीछे ले जाए, दोनों हाथों को उठाएं, पहले से फील लग रहा है, तो है पेट में गैस नहीं बनती ना बराबर, ठीक रहते ना, पेट में ठीक रहता है आपका, मतलब ठीक रहता है, लेकिन उतना तो आजकल तो कहाँ ठीक रहता है। ठीक है। कुछ एक्सरसाइज में बता रहा हूँ, बस वो एक्सरसाइज नेक के लिए और ये इसमें हिस्से के लिए, ठीक है ना, ये इस दोनों के लिए एक्सरसाइज किया आपने, ठीक, कुछ दिन लगेगा ठीक हो जाओ, तो बहुत मेजर प्रॉब्लम है नहीं आप, बस ये है कि ये दवाइयों से आप ठीक कर रहे थे, वो दवाइयों से नहीं ठीक होगा किसी की बात पे, ठीक है। मांसपेशियाँ ठीक नहीं है, जो मांसपेशियों से एक बार ठीक होंगी, फिर जैसे दवा छोड़ देंगे फिर टाइट हो जाती है, ठीक है।